पैसे तो मैं ही जीतूंगी। ये सारे नींबुओं को बिना रिएक्शन के खाना होगा। नींबुओं को इस चाकू से काटना होगा। जिसका एक्सप्रेशन बदला वो एलिमिनेट हो क्या? जाएगा। हाँ ठीक है। कितना बड़ा नींबू। कितना खट्टा है। अगर मेरे एक्सप्रेशन निकले तो मैं भी इन लोगों की तरह मर जाऊंगी। अब मैं क्या करूं? आइडिया, क्यों ना मैं सारे नींबू का रस निकाल के पी जाऊं। अरे वाह, तुम जीत चुकी हो। ये लो तुम्हारे पैसे। मैं जीत गई। नेक्स्ट पार्ट के लिए कमेंट करें।